दोस्तों एक बार एक चिड़िया माँ होती है। उसका एक घोंसला होता है जिसमें उसके 4 अंडे होते हैं। लेकिन उसे बहुत तेज भूख लगी होती है। मौसम खराब होने की वजह से वह वहाँ से नहीं जाना चाहती है, परंतु उसे बहुत तेज भूख लगने के कारण वह वहाँ से चली जाती है। कुछ देर बाद अंधेरा हो जाता है, आंधी तूफान सब आने लगता है, लेकिन चिड़िया माँ नहीं आती है। शायद उसे किसी पक्षी ने मार दिया होगा। आंधी तूफान की वजह से चिड़िया के अंडे उड़कर किसी दूसरे घोंसले में जाके गिर जाते हैं। 3 अंडे तो किसी दूसरे घोंसले में जाके गिर जाते हैं, लेकिन एक अंडा गिरकर टूटने वाला होता है। माँ के रूप में आर्टिस्ट टीवी उस अंडे को टूटने से बचा लेता है और साइड में पड़े छोटे छोटे तिनकों से उसे ढक देता है, जिससे वह अंडा भी बच जाता है। और कुछ दिनों बाद उस अंडे में से नए बच्चे निकलते हैं और माँ के रूप में डिश टीवी उनका ख्याल रखता है और उनकी नई जिंदगी शुरू हो जाती है।